नमस्ते दोस्तों। आज हम बात करेंगे कि क्यों मैंने कीक्रोन कंपनी के K2V2 नाम के कीबोर्ड की तरफ जाने का फैसला किया, जबकि मेरे पास ऑलरेडी लॉजिटेक कंपनी का K380 कीबोर्ड और कॉस्मिक बाइट पैंडोरा का कीबोर्ड है। मैं एक प्रोग्रामर हूं और रोज कोडिंग लिखता हूं। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं कि क्यों मैंने ये कीबोर्ड लेने का डिसीजन लिया। सबसे पहले यह बहुत जरूरी है कि जब हम कोडिंग करते हैं, कुछ काम करते हैं लैपटॉप पे, अपने पीसी पर, तो एक सही कीबोर्ड का होना बहुत जरूरी है। तो मेरे पास, मैं आपको अगर दिखा दूं, मेरे पास ऑलरेडी जो मैं करंटली यूज कर रहा हूँ ये लॉजिटेक का K380 कीबोर्ड है और ये मुझे बहुत ही पसंद है। और अगर आप देखो, इसके साउंड्स वगैरह भी काफी साइलेंट है। लेकिन डेफिनेटली जब आप कोडिंग रेगुलर कर रहे हो तो इट इज ऑलवेज गुड कि आप एक बेहतर कीबोर्ड यूज करो, बेटर कीबोर्ड यूज करो। तो मैंने जस्ट अपग्रेड करने के लिए, जस्ट टू ट्राई अ बेटर वे टू कोड, और जब मैंने रिसर्च किया गूगल पे, तो मुझे कीक्रोन नाम की कंपनी का के बारे में काफ़ी रिव्यूज मिले और इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड। बट प्रॉब्लम ये थी कि ये कीबोर्ड्स काफ़ी महंगे थे। कई बार प्लान आउट किया लेकिन मैं ले नहीं पाया। और जो मैंने दूसरा जो कीबोर्ड यूज किया है वो है पैंडोरा का मैकेनिकल कीबोर्ड। और ये एक सस्ता जुगाड़ कह सकते हो, कीबोर्ड है, मैकेनिकल कीबोर्ड है, सस्ता है क्योंकि इसमें ऑटम स्विचेज लगे हुए हैं। तो इसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये कीबोर्ड कुछ इस तरीके का आपको दिखता है और ये भी आपका 10 की लेस कीबोर्ड है और ये काफी, इसका जो साउंड देखिए, ये काफी अच्छा कीबोर्ड है। अगर आप 1500 रुपये के आसपास मैंने लिया था इसको डिस्काउंट में, फ्लिपकार्ट या अमेजोन से, आई डोंट रिमेम्बर। तो ये कीबोर्ड भी काफ़ी मैंने यूज किया, 1-2 महीने 3 महीने यूज किया और मिला जुला के इसका फीडबैक ओवरऑल अच्छा ही था। तो दिस टाइम आई डिसाइडेड कि लेट्स ट्राई समथिंग बेटर। और इट वाज नॉट लाइक कि मुझे अपने कीबोर्ड्स में कुछ प्रॉब्लम थी, बट आई जस्ट वांट टू हैव अ बेटर एक्सपीरियंस व्हाइल टाइपिंग माय कोड। तो यहाँ पर जब मैंने पूरा रिसर्च किया तो मुझे कीक्रॉन नाम की कंपनी का कीबोर्ड दिखा। और अमेजोन पे ये जो कीबोर्ड्स है काफ़ी महंगे बिकते हैं, तो अमेजोन से आप कभी मत खरीदना। 15,000 तक के कीबोर्ड्स है, जो कि एक्चुअल कीक्रॉन की ओरिजिनल वेबसाइट, इंडियन वेबसाइट पे आपको 8,000 से के अराउंड में मिल जाता है। तो मैंने यहाँ पर काफ़ी रिसर्च किया। इनके इतने कीबोर्ड्स है, इतने सीरीज है, K2 Q V, अब K2 में K2 है, K6 है। K6 इज 60% लेआउट एंड K2 इज एक्चुअली 75% लेआउट। K3 मुझे एक्चुअली पसंद आया था, जो लो प्रोफाइल कीबोर्ड है, क्योंकि मुझे देखो लो प्रोफाइल कीबोर्ड में टाइप करने की आदत है। और K2 बेसिकली क्या है, थोड़ा सा मोटा है। तो यहाँ पर ओवरऑल मैंने काफ़ी रिसर्च किया और ये पाया कि कोडर्स के लिए, जो प्रोग्रामर्स हैं उनके लिए, जैसे डिलीट कीवर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो इस कीबोर्ड में K2V2 में आपको डिलीट का एक स्पेसिफिक बटन है। एंड देन इट इज अगेन आप इसे मैक में यूज कर सकते हैं, विंडोज में यूज कर सकते हैं, और टाइपिंग एक्सपीरियंस हैज बीन वेरी गुड। सो रिसेंटली आई ऑर्डर्ड इट फ्रॉम द कीक्रॉन वेबसाइट, Keychron India वेबसाइट, और प्रोबेबली बाय टुमारो आई विल बी गेटिंग दिस। तो ये एक जर्नी था, मैंने क्यों एज ए प्रोग्रामर Keychron K2V2, और ये मुझे अराउंड 8,000 का पड़ा, 8,050 रुपीज का। इंडिपेंडेंस डे सेल, सम 500 डिस्काउंट, अराउंड 500 डिस्काउंट मुझे पड़ा। तो मैंने ये कीबोर्ड परचेज कर लिया है और बाय टुमारो, वंस आई गेट इट, आई विल डू द अनबॉक्सिंग वीडियो एज वेल। और आई होप कि मेरे कीबोर्ड को सिलेक्शन की, मेरी सिलेक्शन की इस जर्नी को आपने पसंद किया होगा।
और अगर आपने भी कीक्रोन का K2V2 परचेज किया है तो अपने जर्नी को आप कमेंट में शेयर कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिए। और इस वीडियो की सीरीज मैं बनाऊंगा बेसिकली द रीजन बीइंग मुझे अपनी टाइपिंग एक्सपीरियंस को भी इन्हेंस करना है। करेंटली मेरी टाइपिंग स्पीड अराउंड 60 के आसपास होगी, 60 to 70, 75, 80 लाइक दैट, 60 to 90 के बीच में। आई जस्ट वांट टू हैव बेटर देन 100। और तो इसलिए भी एक था शौक कि कीबोर्ड बेस्ट कीबोर्ड एक बार ट्राई करते हैं।